राधे राधे। आज हम अनबॉक्सिंग करने जा रहे हैं सीरम। मैंने मंगाया है थ्राइव कोकअप ब्राइटनिंग सीरम। अभी सेल चल रहा है, आप लोग भी ले सकते हैं। मैं दिखाती हूँ, ये देखिए इस तरह से ये ब्लैक कलर का बॉक्स में आया है। ये थ्राइव ब्राइटनिंग प्रो सीरम ये है। तो ये 30 ml का बॉक्स है, इसमें 30 ml आया है। कमेंट करिए आप लोग, मैं आपको लिंक दे दूँगी इसका। ये देखिए ये सुपर सॉफ्ट है, फेस पे बहुत ही सॉफ्ट और जेंटल है। आप लोग देख सकते हैं, पैकेजिंग बहुत अच्छा है इसका। तो मैं आपको अप्लाई करके दिखाती हूँ। ये देखिए बहुत ही स्मूथ है, ये स्किन पे बहुत ही अच्छा लग रहा है। और आप लोग देख रहे हैं इंस्टेंट ब्राइटनेस देता है ये। आप मेरे दोनों हाथों से कंपेयर कर सकते हैं। ये देखिए